Ladies and gentlemen, it's time to relax for a little while because now we are going to connect ourselves to the whole world. The very next topic is so interesting, so wonderful, and so much interesting that you are going to get connected to the whole world through your own means. The very topic is very simple, actually. It's something you are doing every day, every second, every moment, somehow using some means and at the same time losing some of the means, but adopting few other means at the same time or after a very little, you know, duration. This corporate world is, you know, improving in many segments. It's growing, it's getting larger. This large volume of our corporate sector requires many people to develop their own skills in a way that they exactly fit into the place where they are needed or they can contribute. To do this, there are so many other options. Few of the options are very much open to you. The means of communication are going to be a vital, you know, in that aspect. The more you communicate, the more you get knowledge, the more you are, you know, profitable or communicable, or to the some extent, you are more workable to the environment. This particular topic today we have designed is based on the fact that how can you get the basic knowledge or the ultra modern knowledge available so far to have your social contacts, which can be converted into the business contact, and eventually it can bring about a place, a change, where you can, you know, play for a little longer than some months. It's more than months. You can plan your career for years to come. So the idea is to have a social media where the social media can support our new people, our existing executives, or those who are the future, you know, executives, so they can use it equally. This very topic is based on the fact that how can we get the latest innovations as far as the communication is concerned. For that, we have designed this idea to have a social media's impact for our own growth. And especially this is focused on the fact that how your presence can make a difference on social media, especially for two things. Number one, for your own growth. And number two, it's how you can use it, how you can do it better. To get this discussion done, we have the expertise of a number of panelists. My honor is there to invite all those panelists here so that they can add. The idea will be very simple. They will come up with the brilliance of their collection of knowledge. They will share with you. Eventually, when you get some point to talk about what they have talked about, the fact you will be able to put some questions over there, and obviously we'll be having more of interactive sessions. So I have the honor to invite three of the panelists. To start with, Dr. Shahid to come first, please, on the stage. Please be on the stage. Dr. Shahid is a corporate trainer, he's a doctor, he's a banker, he's a lovely person, and he's such a wonderful personality that you always feel comfortable talking to him, learning from him, and obviously getting something good out of his personality. He's the one who can always contribute a lot. The second panelist, my honor to call, Mr. Fahad Khan. He is the HR head from Kohinoor Textiles. Fahad, again, is a wonderful contributor. He has been a wonderful personality to his own organization. He has been contributing to the corporate sector with different presentations, different contributions, and different, you know, additions into the minds of the people. My third panelist, my honor to call, one of the very renowned trainer, wonderful contributor to the corporate sector, with the great acumen to produce quality and change at one time, the wonderful trainer and the consultant and the corporate personality, my privilege to call is Ms. Sadaf Ruhi Taukeer. On behalf of Superior Group of universities and Superior University, I have the honor to welcome all these panelists. I'm sure you'll be comfortable sitting here. Please take your panis and everything if you like to, because the session is going to be very contributing, very tough, because the audience is so nice and they have set prepared mind to, you know, put more questions. First of all, I would like to say a wonderful word of thanks to all of you that for making your presence here very well in time. And since the topic is very comfortable, your presence is obviously, we are present here, but your presence on social media for the growth purposes. So first of all, we'd like to understand what social media actually is, how much it is contributing to our life, and how can we get the growth out of it. So my first question will be to Dr. Shahid to introduce us first to this very particular topic,
and the ideas which he has to share about this topic. Thank you very much, Asim. Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. It's a privilege to be here at Superior University once again. I'm happy to be in the company of my great friend Suhail Rizvi Saab. And it's always good to talk to students. But the question remains, why are we all here? And why should we be here? And what should we be doing? तो सोशल मीडिया का आसिम साहब बता रहे थे कि सोशल मीडिया का इम्पैक्ट क्या है. नाउ व्हाट इज़ हैपनिंग नाउ इज़ द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ द इंटायर सिस्टम थ्रू विच वी हैव गॉन. इट वॉज द प्रिंट मीडिया फर्स्ट, देन इट वॉज द इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, बट नाउ इट्स मोर लाइक द सोशल मीडिया. एंड अ कपल ऑफ डेज अगो I received an SMS जिसमें वो मीडिया के हवाले से ही एक खातून ने अपनी नौकरानी से बड़ा गिला किया कि तुमने मुझे इतला नहीं दी कि तुम 3 दिन की छुट्टी पे थी. तो उसने कहा कि कमाल है, मैंने तो फेसबुक पे अपलोड कर दिया था कि मैं 3 दिन के लिए गांव जा रही हूँ और साहब ने मुझे गुड लक भी कहा था एंड होप टू सी यू अगेन. तो सोशल मीडिया का जो नेटवर्किंग है दैट्स प्रिटी वायलेंट एंड प्रिटी फास्ट एंड वी यूज इट और अब्यूज इट. पिछली दफा जब मैं यूनिवर्सिटी में एग्जाम्स ले रहा था तो पता ये चला कि वो बूटी कल्चर तो ख़त्म हो गया, तो अब वो एसएमएस कल्चर आ गया है, जवाब सारे उस पर आ रहे हैं. सो दिस इज़ एन इम्प्रूवमेंट इन आर perception about how we can utilize social media and texting for our own benefits. One of the most significant thing that has happened and I saw was that the entire movement for the restoration of the Chief Justice of Pakistan was done on social media. It was not done on the print, it was not done through mosques, it was done through texting. Ab baat aa gayi social media ki. तो इसको तो मैंने इसलिए नीचे किया था तो मेरी शक्ल तो नज़र नहीं आएगी, बट द इम्पॉर्टेंट थिंग इज सोशल मीडिया इज हियर टू स्टे फॉर अ वाइल. द गुड थिंग अबाउट सोशल मीडिया इज दैट्स इकोनॉमिकल, इट्स चीपर, इट्स इजियर टू गेट योर मैसेज अक्रॉस टू पीपल, विच मीन्स इन अदर वर्ड्स जहां पे एक सीवी आता था अब 1000 सीवी आ जाते हैं बिकॉज इट डजंट कॉस्ट यू एनीथिंग, जस्ट क्लिक एंड योर सीवी इज सेंट एंड पीपल डोंट रियलाइज व्हाट द जॉब इज फॉर. सिंस इट्स फ्री एवरीबडी सेंड्स इन सीवीज फॉर एवरीथिंग. लेकिन उसका जो इम्पैक्ट है, अच्छा, थिंग्स गेट डन फास्टर. द प्रॉब्लम इज यू स्टक विद सोशल मीडिया इन अ वे दैट यू हैव टू बी वेरी केयरफुल व्हाट यू डू. After the incident of the Islamabad issue and the assassination that took place, yesterday again I received an SMS जिसमें कहा गया था कि रहमान मलिक साहब ने अपने बॉडीगार्ड से तलावत गलत करने पे माफ़ी मांग ली. सोशल मीडिया जहां आपके लिए फ़ायदेमंद है नुकसानदेह भी है. सोशल मीडिया के हवाले से ही हमारे पास जो स्किल्स चाहिए सबसे ज़्यादा वो लिसनिंग स्किल्स हैं. हमारे पास जो सबसे अच्छी स्किल है वो बोलने की स्किल है. हमें पढ़ाया जाता है लिख के, आपने कोई काम गलत किया, मिस ने कहा राइट डाउन 10 टाइम्स, और गलती की उसने कहा 50 दफ़ा लिख के लाओ. उसके बाद आपको पढ़ने के लिए कहा था. हम पढ़ते काम में हिलते ज़्यादा हैं, अले जबरा बेजबरा हिल ही जा रहे हैं लेकिन पढ़ काम रहे हैं. एंड देन यू स्पीक एंड देन यू लर्न टू लिसन. ये हमारा प्रोसीजर है पढ़ाने का. लेकिन साइंस ये कहती है कि जो सुनता है वो सबसे ज़्यादा सीखता है. 45% ऑफ व्हाट यू लर्न इज थ्रू लिसनिंग, नॉट थ्रू स्पीकिंग, नॉट थ्रू राइटिंग, नॉट थ्रू रीडिंग, इट्स थ्रू लिसनिंग. 45%.
इफ यू आर अ गुड लिस्टनर यू लर्न मोर. मैं इसके ऊपर जोर इसलिए भी दे रहा हूं ताकि आप मेरी बात गौर से सुने. बट यू लिसन मोर व्हेन यू आर अटेंटिव. सो वी नीड टू लर्न टू लिसन. वी डोंट नीड टू फॉलो व्हाट आर एंकर्स ऑन टीवी डू, कि गेस्ट को बोलने ही नहीं देते, वो खुद ही बोलते हैं सब कुछ और दूसरे को मौका भी नहीं देते बोलने का. सो सोशल मीडिया का जहाँ एडवांटेज है आपको एडवर्टाइजिंग में, करियर बिल्डिंग में, मैसेज कन्वे करने में, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है. ब्लॉगिंग, ट्विटर, फेसबुक, लिंक्डइन और जस्ट प्लेन टीवी इज गोइंग टू मेक एन इम्पैक्ट. इन फैक्ट वी ऑल्सो आर वर्किंग ऑन अ 24 आवर टीवी वेब पोर्टल सो दैट पीपल कैन गेट इन्फॉर्मेशन दैट्स एक्सेसिबल. बट गेटिंग इन्फॉर्मेशन फ्रॉम सोशल मीडिया, फ्रॉम टीवी, फ्रॉम द कंप्यूटर कैन बी डेंजरस. एक ऐसी ही ऑडियंस में एक साहब स्पीच कर रहे थे, एक मोटिवेशनल स्पीच थी, और वो बता रहे थे कि ही स्पेंट द बेस्ट ईयर्स ऑफ हिज लाइफ इन द कंपनी ऑफ अ वुमन. ही वॉज अ मैरिड मैन. और ऑडियंस सारी खामोश हो गई कि इस शादीशुदा आदमी ने, मिनिस्टर थे, उनके बारे में वो बहुत परेशान रहते थे कि जब ये बिजली का इशू होता है तो वो मुझे बहुत याद करते हैं. वो कहते रहते हैं कि लोड शेडिंग दिसंबर में ख़त्म हो जाएगी, जनवरी में ख़त्म हो जाएगी, तो वो बहुत याद कर रहे थे. कुछ अरसे के बाद उसने कहा कि यार शुक्र है कि लोड शेडिंग का मसला तो पता नहीं हल हुआ, कि मुझे लोगों ने याद करना छोड़ दिया, गालियाँ देनी काम को. कहने के जी आप फिक्र ना करें, वो आपको काम याद करते हैं, आपकी वालदा को ज़्यादा याद करते हैं, क्योंकि हालात बड़े ख़राब हो गए हैं बिजली के. तो मैं बता रहा था कि वो कह रहे थे कि आई स्पेंड द बेस्ट ईयर्स ऑफ माई लाइफ इन द कंपनी ऑफ अ वुमन एंड ही केप्ट क्वाइट फॉर अ वाइल एंड आफ्टर दैट ही सेड एंड दैट वुमन वॉज माई मदर एंड देर वॉज अ ग्रेट डील ऑफ क्लैपिंग एंड इट शुड हैव बीन. मैं भी बड़ा इंस्पायर, मेरे जैसे एक वहाँ ऑडियंस में बैठा हुआ वो बहुत इंस्पायर हुआ. चंद दिनों के बाद वो लेट घर आया, हालत भी कुछ ठीक नहीं थी. तो खाने के टाइम पे जब वो घर पहुँचा तो दरवाज़ा खोला तो उसने कहा कि आई स्पेंड द बेस्ट ईयर्स ऑफ माई लाइफ इन द आर्म्स ऑफ अ वुमन. सामने बीवी खड़ी थी, खाने का टाइम था, बेलना हाथ में था, वो इंतज़ार करती रही कि ये क्या कह रहा है मुझे. एक मिनट हो गया, दो मिनट हो गए, तीन मिनट हो गए, तो उसने कहा एंड आई हैव फॉरगॉटन हर नेम. जब होश आई तो वो हॉस्पिटल में था. कहने का मतलब ये है कि डोंट पेस्ट, डोंट कॉपी व्हाट यू डोंट नीड टू पेस्ट. कॉपी और पेस्टिंग में भी आपको अकल चाहिए. मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अभी दो असाइनमेंट्स मेरे पास आई हैं स्टूडेंट्स की, वो फेल हो गए ज़ाहिर है, और वो इसलिए कि जो प्रोजेक्ट मुझे जमा कराया उसके नीचे यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर का फुटनोट चलता आ रहा हर पेज पे, और यूनिवर्सिटी लाहौर की थी. सो डोंट कॉपी व्हाट यू डोंट पेस्ट व्हाट यू कांट कॉपी प्रॉपरली. सोशल मीडिया एक ऐसी चीज़ है कि आपको बख्शेगी नहीं. अगर आप गलत हैं तो यू गोइंग टू बी इन ट्रबल. बट सोशल मीडिया के एडवांटेजेस भी बहुत ज़्यादा हैं. मैं ज़्यादा तो नहीं बोल गया नहीं, मुझे अगर टाइम कंस्ट्रेंट है बिकॉज मैं नाश्ता करके आया हूँ घर से. मुझे थैंक यू वेरी मच. आई एम श्योर वी आर गेटिंग मोर एंड मोर फ्रॉम यू. बट क्योंकि दूसरे बाकी लोग भी बहुत सारी माशाल्लाह खूबसूरत तैयारी के साथ आए हुए हैं, तो हम ये चाहेंगे कि सबसे इस खूबसूरती के साथ सुन सकें कि वो जो जो कहना चाहते हैं वो कह सकें. फहद, आपके ख्याल में सोशल मीडिया का जो रोल है और उसके बाद उसके जो पॉजिटिव एस्पेक्ट्स हैं, आप किस तरह से उसको देखते हैं? थैंक यू सर. थैंक यू डॉक्टर साहब फॉर दिस वंडरफुल यू नो पॉइंट्स यू हैव शेयर्ड. एज यू ऑल नो दैट दिस सोशल मीडिया रेवोल्यूशन यू नो इज़ हिटिंग हार्ड एवरी डे, और द वर्ल्ड वाइड वेब एक्चुअली व्हेन इट केम इन द वर्ल्ड अराउंड 1993, उस वक्त भी जो उस वक्त के इंडस्ट्री गुरुज थे उन्होंने ये प्रेडिक्ट किया, जिसमें बिल गेट्स ने भी ये प्रेडिक्ट किया था कि आई डोंट सी एनी पोटेंशियल इन यू नो नेक्स्ट 10 ईयर्स इन इंटरनेट
डेवलपमेंट और इंटरनेट टीवी एंड ऑल दैट. तो और रिजल्ट आपके सामने है. लेकिन जो सोशल मीडिया एक्चुअली जिससे हम सही जिसकी इफ़ेक्टिवनेस को कैपिटलाइज कर सकते हैं उसको हमें देखना है. और वो अगर आप कैरियर डेवलपमेंट के एंगल से देखें या अपना बिजनेस सेटअप करने के एंगल से देखें तो उसमें दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं कि ये एक इवॉल्विंग रिलेशनशिप और बिल्डिंग रिलेशनशिप के हवाले से मीडिया हमें यूज़ करना चाहिए. वी शुड नॉट बी जस्ट सेंडिंग आर CVs अक्रॉस द यू नो सोशल मीडिया टू डिफरेंट कंपनीज़. वी एक्चुअली शुड बी प्रोजेक्टिंग आर सेल्स एज लाइक यू नो आई एम डूइंग सम इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट सॉर्ट ऑफ अ गाय यार आई हैव दिस काइंड ऑफ पोटेंशियल एंड आई एम डूइंग दिस प्रोजेक्ट आई हैव डन दिस दिस एरियाज वर्क इन दिस एरियाज. सो जो कंपनीज इस तरह के मैं एग्जाम्पल देता हूँ हमारी अपनी कंपनी की कि हमने कुछ टेक्निकल पोजीशन हायर करनी थी हमें नहीं मिल रहे थे तो हमने सोशल मीडिया साइट्स को लिंकअप किया. उस वहाँ से हमने प्रोफाइल्स सॉर्ट आउट की और हमने सर्च किया लोगों को कि कौन से ऐसे लोग हैं जो इस किस्म के प्रोजेक्ट्स में पाकिस्तान में या पाकिस्तान से बाहर काम कर रहे हैं और विलिंग हैं पाकिस्तान आने में. देन थ्रू यूजिंग दैट साइट्स दो साइट्स उनको कॉन्टेक्ट किया उन्होंने रिप्लाई किया एंड देन यू नो वी गॉट होल्ड ऑफ सम द गुड कैंडिडेट्स. अब इसमें अगर आप रिसेंटली देखें तो फ्लड भी आया है हमारे मुल्क में. मैं एग्जांपल दूंगा कि लोगों ने इसको कैसे यूटिलाइज़ किया. जैसे आई रिपोर्ट का फीचर है वो CNN ने इंट्रोड्यूस किया देन फिर हमारे न्यूज़ चैनल्स ने भी इस तरह की चीज़ें इंट्रोड्यूस की. हमने अपनी हमारा जो एक प्लांट है मियाँ वाली में सीमेंट का वहाँ पर भी काफ़ी फ्लड ने अफेक्ट किया तो हमने गूगल मैप्स को भी कंसल्ट किया और इसी तरह बाकी ऑर्गेनाइजेशन जो रिहैबिलिटेशन और रिलीफ वर्क में थी उन्होंने गूगल मैप्स को यूज़ करके वो एरियाज़ आइडेंटिफाई किए जहाँ पर लोग ब्लॉक हुए हुए थे या वहाँ पे सड़क बिल्कुल ख़त्म हो गई थी और वहाँ लोग नहीं रेस्क्यू कर पा रहे थे. वहाँ पर हम लोग पहुँचे और वहाँ पर हमने लोगों को ना सिर्फ वहाँ से निकाला बल्कि उनको रिहैबिलिटेट करने के लिए भी एफ़र्ट्स किए. और एक एग्ज़ाम्पल दूँगा रेड क्रॉस की. अमेरिका में जब ये फ्लड आया था तो उन्होंने इस मीडिया को यूटिलाइज़ किया और आप ये देखें कि इस पोटेंशियल इतना इसमें पोटेंशियल है कि हम इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं. दे ऑन देयर सोशल मीडिया वेब पेजेस दे वर गेटिंग रिस्पॉन्स फ्रॉम द गाइज इन द कम्युनिटीज़ कि आई हैव पैक्ड माई बैग एंड आई एम रेडी टू गो प्लीज़ गिव मी डायरेक्शन. नाउ दैट काइंड ऑफ दैट लेवल ऑफ सपोर्ट इफ़ यू आर हैविंग. और आप फॉर एग्जांपल अपने 112 को देख लें या ईदी या और दूसरे इदारे हैं अगर हम इसको सोशली लिंकअप करें और हम इस तरह के डिज़ास्टर्स को अगर हम रिपोर्ट करें और वहाँ पे अपनी हेल्प पहुँचाएं तो मेरे ख्याल में हम इन इदारों को कम्युनिटी लेवल पे भी बहुत अच्छा सपोर्ट कर सकते हैं और हम ऐसे स्टार प्लेयर्स भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं जिनका ये पैशन है कि वो लोगों की हेल्प करें. आप देखें कि अपने कैरियर में हमें हमेशा वो काम करने चाहिए या उस तरफ बढ़ना चाहिए जो हमारा पैशन है. इसको आइडेंटिफाई करने के लिए हमें वर्क करना चाहिए और इसको ही आगे प्रमोट करना चाहिए. और अगर हम उस तरह के एरियाज़ में चले जाएंगे जहां हम पैशनेट होंगे तो फिर मेरे ख्याल में हम ज़्यादा बेहतर तरीके से कॉन्ट्रीब्यूट भी करेंगे और ना सिर्फ सोसाइटी में बल्कि ऑर्गेनाइजेशन में भी. और देन देयर आर सर्टन मीडिया जैसे फेसबुक है ट्विटर है लिंक्डइन है यूट्यूब है इस पे हम अपने प्रोजेक्ट्स को प्रमोट करें और अपने जो अपनी कैपेसिटी है उसको प्रमोट करें. फिर आप देखें कि आपको जॉब्स के आपको देयर आर लॉट ऑफ न्यू वेन्यूज यू विल सी इन फ्रंट ऑफ यू जिसको आप आगे एक्सप्लॉइट भी कर सकते हैं. जी सर थैंक यू. थैंक यू फहद. लेडीज एंड जेंटलमैन वी आर नॉट जस्ट थ्रू वी आर जस्ट एट द वेरी बिगनिंग पॉइंट सो एज टू अंडरस्टैंड व्हाट दिस सोशल मीडिया इज. सिंस वी हैव द ऑनर टू हैव द प्रेजेंस ऑफ सदफ एज वेल शी बेसिकली नॉट ओनली बीइंग अ ट्रेनर शी इज अ टीचर एज वेल. So despite the fact Dr. Shahad also is a very good teacher, but Sadaf's you know proficiency is there. She has a very very good heart and she keeps it on the level of empathetic level of other students as well, knowing how the youth is feeling about that. So the use of social media as far as Sadaf is concerned, it has a little different perspective. Would like to know more about Sadaf's experience using this social media. Thank you so much. I'm very glad to be here today. जो चीज़ मैं शेयर करना चाहूँगी वेरी इंटरेस्टिंगली हमारे पास ऑप्शंस होती हैं आइदर यू स्केप यू हाइड और आप एम्ब्रेस करें इफ़ समथिंग इज़ कमिंग टू यू. सोशल मीडिया आप नहीं बच सकते इट्स देयर एग्जिस्ट कर रही है बढ़ रही है ग्रो कर रही है. इफ़ यू लाइक डिवेलप योर सेल्फ अकॉर्डिंग टू द सोशल मीडिया चेंज
आप बहुत बेहतर होंगे एज कम्पेयर टू उस शख्स से कि जो कहेगा नहीं आ जाएगी, जब ऑफिस जाएंगे तो सीख लेंगे या जब बैठेंगे तो आ जाएगी, इंटरनेट भी आ जाएगा, सब कुछ आ जाएगा. द प्रॉब्लम इज जेनरेशन एक्स एंड वाई इज रेडी फॉर द कॉर्पोरेट वर्ल्ड. सीईओज बेबी बूमर्स के निकलने वाले हैं विद इन फ्यू ईयर्स, 4-5 ईयर्स में बेबी बूमर्स ने चले जाने. जेनरेशन एक्स जेनरेशन वाई जो कि आप लोगों से स्टार्ट होती है मार्केट में तैयार है एज अ सीईओ, उनका सोशल नेटवर्किंग की तरफ पर्सपेक्टिव बहुत डिफरेंट है एज़ कम्पेयर टू जो हमारे आजकल के सीईओज हैं या फोर फादर्स हैं, जिनको भी कह लें. आप जितना टाइम एक एसएमएस पे लगाते हैं आपके मे बी फोर फादर्स नंबर 9 ढूंढते रह जाते हैं फ़ोन में किधर है. ये स्पीड का डिफरेंस है आपकी और उनकी स्पीड में, कि वो लोग जो हैं वो नंबर 9 ढूंढेंगे और आपका पूरा टेक्स्ट 3-4 आप करके फारिग हो चुके होंगे. नाउ व्हेन इट्स हेयर तो उसको हम वेलकम करें, उसको हम एम्ब्रेस करें. इसके पॉजिटिव्स भी बहुत हैं, इसके फ़ायदे भी बहुत हैं, रादर देन कि आप उससे बच के बैठ जाएं. वायरस की तरह स्प्रेड हो रहा है, वी नो दैट. एडवांटेज क्या है, आप सो रहे होते हैं स्टिल ही आपका बिजनेस कर रहा होता है, यू आर नॉट देयर इन द शॉप. अगर आपका कोई साइबर है बिजनेस, वो अपना काम कर रहा होगा. फिर भी आपके लिए इम्पोर्टेंट मैसेज क्या है, हम इसको यूनिवर्सिटी में कहाँ अप्लाई करते हैं. मेरे स्टूडेंट्स आते हैं यूजुअली, कहते हैं मैम नौकरियाँ नहीं है, हम पढ़ के क्या करें. इससे तो आपको इतना एडवांटेज है कि आप अपनी नौकरी खुद तलाश कर सकते हैं. यू कैन डिवेलप योर ओन जॉब. आप कुछ भी ब्लॉग बना के, कोई वेबसाइट बना के, लास्ट वीक हमारे स्टूडेंट्स ने एक वेबसाइट बनाई है जहाँ पे लाहौर में जो भी सेल लगती है वहाँ पे अपलोड कर देते हैं. एंड कैन यू इमेजिन देयर अर्निंग मनी ओवर दैट. आपका फेसबुक का जो बनाने वाला था, ही वॉज जस्ट 24 जब उसने स्टार्ट किया था. यही एज है, इसको एम्ब्रेस करें, इसको अभी लें, इससे फ़ायदा उठाएँ, ना कि ये बहुत आगे चला जाए और आप आहिस्ता आहिस्ता चल रहे हो. द पॉइंट इज़ यू शुड नो हाउ टू टेम दिस बीस्ट. जब आप इसको टेम करना शुरू कर देंगे तो ये आपके हिसाब से चलेगा. यू डोंट हैव टू फाइंड इट अ थ्रेट कि जी बड़ा मुश्किल है ये आ जाएगा. प्रायोरिटीज थोड़ी बदल लें. फेसबुक सबका होगा, लिंक्डइन कितने लोगों का है अकाउंट, और फेसबुक ऑल ऑफ इट. या अपना अभी से वर्क करें लिंक्डइन पे. इसको आप कैसे एक्सपोज करेंगे, अपनी प्रेजेंस सब कह रहे हैं शो करें. एक बहुत अच्छा मीडियम है आपका सोशल नेटवर्क साइट, वहाँ पे आप प्रोफेशनल लोगों से किस तरह मिलते हैं. अच्छा, लेट्स टॉक अबाउट फेसबुक. हम लोग क्या करते हैं, मैंने अपनी क्लास में किया हुआ है, इफ़ आई एम टीचिंग लीडरशिप स्किल्स कोर्स, तो मैंने एक फेसबुक पे अकाउंट बनाया हुआ है, क्योंकि मुझे पता है लिंक्डइन पे स्टूडेंट्स नहीं होते, ऑल्दो आप लोगों को जाना चाहिए. फेसबुक के एक प्रोफाइल में अब जो भी हो रहा होता है हम एथिक्स को फॉलो करते हुए वहाँ पे कोई वीडियो अपलोड करेंगे कि जिसके बारे में कमेंट दें, ये स्टोरी है कमेंट करें, असाइनमेंट है इस पर तैयारी करें. लोग अपने कमेंट्स जरूर, क्लास में उनको कुछ अच्छा लगा होता है वो शेयर करते हैं. किसी के मैक्सिमम मार्क्स आए हम उसको एक्स्ट्रा बोनस पॉइंट्स देते हैं, कॉन्ग्रेचुलेशंस देते हैं. एडवांटेज क्या होता है, आप लोग बूस्टअप होते हैं जब आपको एक और नया एक विजन दिखाई देता है कि जी फेसबुक को हम इस तरह भी तो यूज़ कर सकते हैं. इट्स नॉट कि ये सिर्फ फ्रेंड्स के लिए ही बने, आप कनेक्शन बिल्ड कर सकते हैं. सोशल नीड हमारी हायर ऑर्डर नीड्स में से, हम लोगों के बगैर नहीं रह सकते ज़िंदा, हमें अपने इर्द गिर्द लोग चाहिए. ठीक है, तो दिस इज़ अ वेरी गुड ऑप्शन टू शो योर प्रेजेंस, कनेक्शन बनाने के लिए और इन द लॉन्ग रन उनसे कॉन्टैक्ट में रखने के लिए. तो काइंडली इससे फ़ायदा उठाएं, इससे डरे नहीं, क्योंकि आप इसको जितनी अच्छी तरह वेलकम करेगा ये आपका उतना अच्छा फ्रेंड बन जाएगा. अगर आप इससे डरेंगे तो फिर आपका वही हशर होगा कि आपके बच्चे एक मैसेज करेंगे 10 सेकेंड में और आप ढूंढते रह जाएंगे कि 9 के बाद 5 कहाँ पर आना है. थैंक यू सो मच. आई एम श्योर यू मस्ट बी नोइंग दैट देयर आर मोर देन 200 मिलियन users are there on Facebook, and the same is true for Twitter as well. They are approaching about 8 million, and so on. So different, you know, medias are being used for different things, but the basic thing is the number of users. I would like to put a very good question to Fahd Khan, that since we in Pakistan there are more than 8 crore people who are using mobile phones, and most of the mobile phones do have the facility to go to Facebook and some Yahoo and other things like that. So what benefit can we get out of these mobile phones if everybody doesn't have the access to particular, laptop or maybe it's desktop? How can this mobile phone be a useful, tool? Dekhen, since everybody is on the walk and they are using their cell phones or television bhi cell phone ke upar dekh rahe hain, mere khayal mein अपना पॉइंट ऑफ व्यू स्प्रेड करना बहुत आसान है यूजिंग दिस मीडिया. और उसकी आप एग्जांपल इस तरह से भी देख सकते हैं कि फेसबुक की एग्जांपल इन्होंने दे दी, आई थिंक 4-5 ईयर्स में वो $50 बिलियन की वर्थ पे चली गई है कंपनी, और वो
हाफ अ बिलियन उसमें अभी और इन्वेस्टमेंट आई है गोल्डमैन सैक्स की. द पॉइंट इज उस बंदे ने ये एक पोटेंशियल देखा और फिर फर्दर वो उसमें वैल्यू ऐड करता गया बाय एडिंग वेब टीवी, बाय एनेबलिंग द एप्लीकेशन यूजिंग डिफरेंट यू नो मोबाइल कंपनीज उनके सिस्टम्स में, ऑपरेटिंग सिस्टम्स में उसको एम्बेड कर दिया. और अब जितने भी सेल फोन्स बिकते हैं उसमें फेसबुक का लोगो लाजमी होता है. सो यू नो ये एक शेयर्ड आप कोलैबोरेटिव मार्केटिंग जो लोग इस वक्त मार्केटिंग सब्जेक्ट्स में हैं. मैं आपको एग्जांपल देता हूँ गैप के लोगों की. अगर किसी ने ये अभी पढ़ी है, गैप जो है बहुत बड़ा ब्रांड है, उन्होंने अपना लोगो चेंज किया था लास्ट ईयर, लेकिन फेसबुक पे इतनी ज़्यादा हिट्स हुई हैं कि उन्होंने वो लोगो वापस ले लिया और उन्होंने अपोलोजाइज़ किया अपनी कम्यूनिटी से कि उनका नेवी ब्लू और वो फोन बैकग्राउंड है और वाइट कलर का उनका वो फोन है. दे हैड टू टेक इट बैक और उन्होंने अपोलोजाइज़ किया उसके ऊपर कि ओके यू लाइक दैट लोगो, वी आर पुटिंग इट बैक. इसी तरह ब्रिटिश पेट्रोलियम को आप देखें, उनका जो सारा केस हुआ है वो सारा प्रमोट हुआ है यूजिंग दोज यू नो साइट्स, दोज कमेंट्स. और वो मेरे ख्याल में ये एक नया मार्केटिंग टूल है मोबाइल. आप इसमें अपने आइडियाज़ स्प्रेड कर सकते हैं, बट एट द सेम टाइम इसमें एक फियर भी है जिसको कॉर्पोरेट वर्ल्ड में, पाकिस्तान में स्पेशली आप देखें, फ़ैन पेजेस इतने ज़्यादा नहीं है, लेकिन अब लोगों में अवेयरनेस आ रही है कि हम अपने कल्चर को प्रमोट करें. जैसे वी आर बिल्डिंग और फैन पेजेस एंड सून दे विल बी अवेलेबल. तो उसमें अट्रैक्ट करने के लिए टैलेंट एक बहुत अच्छा टूल है. अपनी एक्सपर्टीज़ को मार्केट करने के लिए आप उसमें उसको यूज़ कर सकते हैं. प्लस आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू या अपना कोई स्पेसिफिक आइडिया में कंसेंसस बिल्ड करने के लिए उसको आप यूज़ कर सकते हैं. आप अपने आप को ब्रांड करेंगे. वंस यू स्टार्ट ब्रांडिंग योर सेल्फ एंड यू आर प्रमोटिंग इन इन्वर्टेड कॉमास के यू आर this guy and you have this kind of capabilities and you can add this much value, फिर आप देखें कि ना सिर्फ आपको business में promotion मिलेगी बल्कि आपको jobs में भी promotion मिल सकती है और आप अपने career में भी आगे सही जगह पे you know change कर सकते हैं, career move कर सकते हैं और targeted career move कर सकते हैं. उन areas को आप identify कर सकते हैं जहाँ पे potential hidden है और आप अपना भी वो potential exploit कर सकते हैं जो अभी तक आपने unleash नहीं किया. सो इसको फर्दर डिस्कस करने के लिए मैंने एक कैरियर मैनेजमेंट वर्कशॉप भी अभी रखी हुई है 1:30 बजे कैंपस में. तो आप वहाँ पे भी आएँ और उसमें इंशाल्लाह फर्दर इसको और डिस्कस भी करेंगे. जी सर. डॉक्टर शाहिद, आई वुड बी वेरी काइंड इफ यू कैन पुट सम मोर लाइट ऑन द फैक्ट कि बहुत सारे ऑफिसेज में, स्कूल्स में, कॉलेजेस में बहुत सारे सोशल मीडिया साइट्स जो हैं वो बैन कर दी जाती हैं डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट दे आर वेरी यूजफुल फॉर आर नंबर ऑफ यू नो मिशंस, नंबर ऑफ असाइनमेंट्स. बट व्हाई इट इज़ बैन इन द कॉर्पोरेट सेक्टर एंड व्हाट आर द यू नो precursor, what are the reasons and how can we do it better, please. Asim, you really want to know the reality, you want to me to fudge the... We really want the reality so that we can have a solution for this. The reality actually is very embarrassing. Mera khayal hai ke websites or access to social media is a brilliant thing. आप वहाँ जाते हैं पढ़ाने MPDD में, वहाँ जब शुरू हुआ तो उन्होंने लाइब्रेरी बनाई, उसमें उन्हें स्टेट ऑफ द आर्ट कंप्यूटर्स लगाए, लेकिन इंटरनेट एक्सेस नहीं दिया. हालांकि वो सारे सीनियर लोग थे और पॉलिसी ये थे कि ये इंटरनेट की अब्यूज़ होती है, लिहाजा किताबें और कंप्यूटर उनसे आदमी सोचे कि भाई उनको कंप्यूटर पे करना क्या अगर इंटरनेट नहीं. अब उन्होंने रियलाइज़ किया तो उनको इंटरनेट दे दिया. अब रहा ऑफिसेस का मसला. ऑफिसेस में सिंस आई हैव बीन हेडिंग HR एंड ट्रेनिंग्स, तो जो हम जब दफ्तर में दाखिल होते हैं, मिलनसार कौम हैं हम, इंसानों की इज्जत करते हैं, तो अपनी सीट पे पहुंचने से पहले पहले हम 15-20 मिनट मुख्तलिफ लोगों से मिलते, हाल चाल पूछ के तो हम काम करने वाले वर्क स्टेशन पे पहुंचते हैं. दफ्तर का टाइम शुरू हो चुका हुआ, उसके बाद कंप्यूटर ऑन करते हैं, उसके बाद बेल देते हैं कि कॉफ़ी ले आओ, अखबार का पता करते हैं, जितनी देर कंप्यूटर लोड हो रहा होता है अखबार पढ़ते हैं, कॉफ़ी पीते हैं, 10 बज गए हैं और फिर हम अपनी ईमेल चेक करते हैं पर्सनल और फेसबुक खोल लेते हैं. काम तो होता ही रहेगा,
काम के लिए तो हम इस दुनिया में आए हैं, तो और भी लाइफ में ज़रूरी चीज़ें हैं वो भी करनी है। तो सबसे ज़्यादा जो हम काम करते हैं कि पहले हम देखते हैं फेसबुक को, ईमेल्स पर्सनल जो आई हैं उनको देखा, और जब हमें नई जॉब मिलती है पहला हम काम ये करते हैं सरकारी अपने ऑफिशियल कंप्यूटर से नई जॉब की तलाश शुरू कर देते हैं। तो ये एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में लोग वरेड होते हैं कि ये हो क्या रहा है कि मतलब कि ये इसका एक एग्ज़ाम्पल बताता हूँ। एग्ज़ाम्पल क्या था कि वर्क स्टेशन एट योर वर्क प्लेस बट यू यूजिंग इट फॉर योर ओन सेल्फ, यू नॉट यूजिंग इट फॉर द ऑफिस। और इसका एग्ज़ाम्पल क्या था कि एक फैमिली में घर में बिल बहुत ज़्यादा आया टेलीफोन का, तो वो लैंडलाइन का नंबर था, तो वो सारे परेशान थे। उन्होंने कहा कि ये लैंडलाइन पे हमारे पास तो सबके पास है। उसने आदमी ने कहा कि जी मेरे पास तो अपना मोबाइल है, मैं खुद यूज़ करता हूँ। मिसेज ने कहा मैं भी अपना मोबाइल फ़ोन यूज़ करें। लड़के और वो उनकी बेटी, उन्होंने कहा जी हम तो सारे मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हैं, लैंडलाइन क्या है? तो उधर एक नौकरानी भी खड़ी थी, सारा ने उसकी तरफ कह रही है मेरी तरफ क्या देख रहे हैं, मैं अपना वर्क प्लेस पर अपना एक फैसिलिटी यूज़ कर रही हैं, आप लोग नहीं करते दफ्तरों में जाके फ़ोन यूज़। तो ये एक्चुअली एक थोड़ा सा कन्फ्यूजन है जो एम्प्लॉयर्स और एम्प्लॉयज़ हैं कि ये मिसयूज़ या अब्यूज़ होता है। ऑल दो आई टोटली एग्री उसके बेनिफिशियल पॉइंट्स बहुत ज़्यादा हैं, बट सिंस वी आर ट्रांसफॉर्मिंग फ्रॉम द ट्रेडिशनल सोसाइटी टू एन आईटी सोसाइटी वेयर द पीपल हु मैटर आर स्टिल फोर फादर्स, जैसे था उसने कहा, दे आर नॉट वेरी एक्साइटेड के ये जो YouTube है या Facebook है इसका एक्सेस हो, सो देर इज़ अ लिमिटेशन। द प्रिंसिपल इज व्हाट पीपल डू नॉट अंडरस्टैंड इज दैट यू हैव बीन एम्प्लॉयड टू डू वर्क एंड यू आर बीइंग पेड टू वर्क फॉर द ऑर्गेनाइजेशन। सो ऑफिशियली स्पीकिंग फ्रॉम एन एम्प्लॉयर्स पॉइंट ऑफ व्यू you're supposed to be working, not looking at Facebooks and YouTubes and emails of your personal nature. But if you look at the softer or lighter side, yes, it should be allowed, but we get carried away with the facilities that are given to us at office. Hum realize nahi kar sakte, ye ethics ki baat hai कि हम वो ग्रांटेड लेते हैं वो चीज़ें, ऑफिस की स्टेशनरी, ऑफिस की चीज़ें, ऑफिस की फैसिलिटी, ऑफिस के टेलीफोन, फोटोकॉपिंग, वो सब हम दफ्तर से करते हैं। तो उसकी वजह से कुछ रिजर्वेशंस हैं एम्प्लॉयर्स की कि ये फैसिलिटीज नहीं होने। एंड ऑनेस्टली स्पीकिंग मोस्ट ऑफ द फेसबुक यूजेज इज डन एट ऑफिस। सो इसके ऊपर थोड़ी सी है एक डिबेट सी। जी यकीनन डिबेट ये जारी रहेगी, हमारा आइडिया भी जारी रहेगा, कुछ क्वेश्चंस भी हम चाहेंगे आप लोग अपना करना चाहें हमारे पैनलिस्ट से या जनरल ऑडियंस की इन्फॉर्मेशन के लिए कि आप समझते हैं कि आपका व्यू पॉइंट इस हवाले से ऐसा हो सकता है। बट गेटिंग बिफोर टू द पॉइंट दैट व्हेन वी कैन स्टार्ट द क्वेश्चंस, आई लाइक टू पुट द लास्ट क्वेश्चन टू सदफ एज वेल कि जो ऑनलाइन मैरिजेस हो रही हैं या इस तरह की डेटिंग का कॉन्सेप्ट जो है बहुत ज़्यादा इस्टेब्लिश हो रहा है ऑनलाइन के हवाले से, और उसका जो इम्पैक्ट है हमारी यूथ पे और फिर अल्टीमेटली पेरेंट्स पे और उससे भी बढ़कर कॉर्पोरेट वर्ल्ड पे, वो किस तरह से है, आप कुछ इस पे कहना चाहेंगे? ये वैसे बड़ा जरूरी है। एग्जैक्टली और बिल्कुल हमारी जनरेशन एक्स वाई के साथ अकॉर्डिंगली चलता है। हम कई चीज़ें करते हैं सिर्फ फन के लिए या इसलिए करते हैं कि हमें हमारा कम्यूनिटी एक्सेप्ट करे। हमारा फ्रेंड अगर हमें शाबाशी दे रहा है तो हम बड़े खुश हैं। अगर तीन लोग ग्रुप में बैठ के स्मोकिंग कर रहे हैं और हम नहीं कर रहे तो हम ऑड वन आउट फील करते हैं। जब हम लोगों के साथ चलना शुरू हो जाए ना, वहाँ फिर ये चीज़ें बहुत क्या कहते हैं यूज टू बन जाते हैं। लाइक वी डोंट माइंड, इट्स ओके, सब करें, चलता है, ठीक है, इट्स ओके, ऑल राइट। बट आपने एथिक्स और नॉर्म्स फॉलो कर रहे हैं, आपने एक अपना लाइफ का फैसला करना है। आप अपने ऑर्गेनाइजेशन में जाते हैं, बड़े केयरफुल होते हैं कि जी ये डूज हैं, इन्हें ये डोंट्स हैं, इस तरह चलना है, इस तरह करना है। आप अपनी लाइफ को छोड़ देते हैं औरों के ऊपर कि फ़लाना फैसला कर ले मैंने कौन से कपड़े पहने, फ़लाना फैसला कर ले मैंने क्या खाना है। जब हम अपनी लाइफ का चार्ज खुद ले लेंगे ना कि मैंने ये पहनना है, मेरा दिल चाहता है, मैं अच्छा लगता हूँ इसमें या मैं अच्छी लगती हूँ, या मैंने ये पढ़ना है क्योंकि ये मेरा शौक है, या मैंने इस जॉब पर जाना है क्योंकि
मेरा पैशन इससे फुलफ़िल होता है, फिर कई चीज़ें हमारे कंट्रोल में ऑटोमेटिकली आ जाएंगी। प्रॉब्लम सिर्फ ये होता है हम अपना दे देते हैं हाथ किसी और को, कुछ ही वो कपड़ा डिसाइड करे, वो फ्रेंड डिसाइड करे, वो गर्लफ्रेंड बताए, वो हमें फ़ोन नंबर ला के दें, हमने चार्ज से बात की, हम भी बताएंगे जी हम बड़े यो हो गए हैं, हम बड़े इन हो गए हैं। अपनी लाइफ का खुद चार्ज लें, एथिक्स फॉलो करें कि जी ये ठीक है ये गलत है, तो आई एम श्योर इफ़ समबडी थिंक्स इट्स अ प्रॉब्लम तो ये खुद ही सॉल्व हो जाएगा। और अगर नहीं भी होता तो हमारे पास हमेशा ऑप्शंस होती हैं कि हम उसको पॉजिटिविटी में कैसे लेके जाते हैं। बट मैसेजेस सबसे पहले अपने ऊपर कंट्रोल रखें, सिर्फ ग्रुप की एक्सेप्टेंस के लिए मत जाया करें कि जी चार लोग स्मोकिंग करें तो हमने बैठ के यही काम करा है। आइडेंटिफाई योर सेल्फ और उसकी एग्जिस्टेंस और प्रेजेंस बनाए। थैंक यू। ऑनलाइन शादियों के हवाले से, वैसे मुल्क के जो हालात हैं, जो रिसेशन चल रहा है, जो महंगाई चल रही है, जिसमें 50 से 100 रुपए का एक वेडिंग कार्ड है, उसके बाद वो हमारी तमाम हिंदू रस्में जो हैं जिसमें तेल मेहंदी उसके ऊपर अखराजात हैं, उसके बाद शादी के अखराजात हैं, शादी के लिए एक लहंगा भी बनाना है जो फिर उसके बाद सारी ज़िंदगी आपने सिर्फ उसको देखना है फिर पहनना नहीं कभी, और तमाम वो सारी वजनी वजनी चीज़ें भी बनवानी हैं जो बाकी आदमी जो लोग हैं वेट लिफ्टिंग और बॉडी बिल्डिंग के लिए इस्तेमाल, क्योंकि उसको पहन के इंसान चल तो सकता नहीं है, प्लस वलीमा, प्लस उसके बाद जो इश्यूज़ हैं तोहफे, एक जैसे 8 लैंप आ गए, 15 टोस्टर आ गए, और इस तरह की जो प्रॉब्लम्स डेवलप होती हैं, उस लिहाज से तो मैं समझता हूँ कि ये ऑनलाइन शादी एक आसान तरीका है टू गेट रिड ऑफ ऑल दिस issues and go for it. I think because since we are talking about social media, I don't think there's any harm in this. Why? Because I recently, balki I think you were there as well, ek ideas battle hua tha, aur us ideas battle mein students thi teen jinhone online shaadi ke dresses rent pe dene shuru kiye hain and they're making huge profit. Because you wear that dress once, you spend 100,000 on it, you don't wear it again. वो फिट ही नहीं आएंगी आप उसमें, तो वो रेंट पे 10% ऑफ इट रेंट पे वो दे रहे थे एंड दे वर मेकिंग गुड मनी, सो देर इज गुडनेस आउट ऑफ बैडनेस एज वेल दैट यू कैन यूज ऑनलाइन. इन फैक्ट वाई नॉट, इफ यू कैन गेट जॉब्स ऑनलाइन, इफ यू कैन बाई थिंग्स ऑनलाइन, वाई कैंट यू मैरी ऑनलाइन. थैंक यू सो मच. एक और लास्टली मुझे जहन में आया कि हम लोग अपने ब्लॉग्स बनाते हैं और ब्लॉग्स के साथ हम ये एट्रीब्यूट करते हैं कि इससे पैसा बहुत मिलेगा. आई लाइक के फायद आप थोड़ा सा बता सकें ब्लॉग्स होते क्या हैं. आज भी हमें थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग है कि ये क्या है और इसका हम क्या इस्तेमाल कर सकते हैं. देखिए जी, ब्लॉग इज अगेन एन ऑनलाइन न्यूज़लेटर सॉर्ट ऑफ अ थिंग, जहाँ पे आप अपने कॉमेंट्स अपनी टिप्स पोस्ट करते हैं और लोगों को अपने जिस एरिया में आपकी स्पेशलिटी है उससे रिलेटेड आप आर्टिकल्स या कोई राइटअप्स कोई वीडियोस वहाँ पे अपलोड करते रहते हैं और ऑब्वियसली जो रिलेटेड लोग हैं वो फिर उस पर आते हैं और उस पर आके कमेंट करते हैं और एक आप कंसेंसस बिल्ड कर सकते हैं वहाँ पे, आप एक यू नो कोलैबोरेटिव नॉलेज शेयरिंग एक्टिविटी वहाँ पे बिल्ड कर सकते हैं. और आई थिंक ऑर्गेनाइजेशन लेवल पर मैं आपको अपनी ऑर्गेनाइजेशन की एग्जाम्पल दूंगा कि हमने पहले यहाँ पर इंटरनेट फैसिलिटी नहीं थी तो then we have you know set certain goals and targets ki hum theek hai hum isko hit karenge hum isko achieve karenge then hame ye facilities milengi to wo kehte hai na first deserve then desire to humne phir results show kiye then the management decided ki acha theek hai hum isko build up kare. I floated an idea ki hum apni ek separate reading learning room build kare jahan pe log apni workplace se related aake comments dein ya share kare ja. क्योंकि देखें ऑन दी एवरेज हम ऑर्गेनाइजेशन में जब होते हैं 10-12 लोगों से ज़्यादा हमारा इंटरेक्शन उस तरह से क्लोजली नहीं होता, ज़्यादातर ऑर्गेनाइजेशन से के लोगों से हम उस तरह से वन ऑन वन मिल नहीं सकते. हम कमेंट्स करना चाहते हैं तो हम वो इंटरनल ब्लॉग का कॉन्सेप्ट हमने किया. सो एट दैट टाइम वॉज एक्सेप्टेड. तो अब हुआ ये कि रिसेंटली देन वी डेडिकेटेड रूम इन आर कॉलोनी, स्टाफ कॉलोनी है जहाँ पे हमने वो लाइब्रेरी बिल्ड की और वहाँ पे हमने सिस्टम्स भी लगाए हैं, इंटरनेट फैसिलिटी भी दी है और कॉलोनी में भी इंटरनेट फैसिलिटी दी है और हमने एक लर्निंग डेवलपमेंट वेबसाइट बनाई है जहाँ पे हम तमाम जो हमारे डिपार्टमेंट्स हैं उनसे रिलेटेड ऑनलाइन बुक्स आर्टिकल्स और वो हम पोस्ट कर रहे हैं और लोगों को भी अब हम एक्सेस दे रहे हैं लॉगिन आईडीज़ कि वो उस पर आके जिस तरह फेसबुक
आप समझ लें कि फेसबुक का इंटरनल रेप्लिका है जो हमने बिल्ड किया है, उससे क्या हो रहा है, उससे आपकी जो कम्युनिकेशन रोड ब्लॉक्स हैं या लूप होल्स हैं वो ख़त्म हो रहे हैं, और पीपल हैव स्टार्टेड कम्युनिकेटिंग क्लोजली, और ऑब्वियसली वो उसमें शेयर भी कर रहे हैं, और वो चीज़ें जो आपको कई महीने में पता चलती थी, आप देखें 90% प्रॉब्लम्स मिसकम्युनिकेशन या लैक ऑफ कम्युनिकेशन की वजह से हैं ऑर्गेनाइजेशन में। इस ब्लॉग को या इस मीडिया को हम यूज़ करें, कैपिटलाइज करें, आप देखें हम ऑर्गेनाइजेशन की प्रॉफिटेबिलिटी मैनीफोल्ड बढ़ जाएगी, और उसके रिजल्ट्स हमें नज़र आ रहे हैं। और ऑब्वियसली जब आपको रिजल्ट सही नज़र आना शुरू हो जाते हैं तो मैनेजमेंट फिर उसमें फर्दर इन्वेस्टमेंट भी करती है, वो और उसको फर्दर पॉजिटिवली देखती है। और मेरे ख्याल में जो अब जनरेशन वर्कप्लेस पे आ गई है, अगर हमने उसको वो जो एक इन्वर्टेड कॉमास में लाइफस्टाइल का साथ वो टैग लेके चल रहे हैं, अगर हमने वो उनको नहीं दिया तो देन आई एम सॉरी वी आर नॉट गोइंग टू डिलीवर, और हम वो रिजल्ट्स नहीं ले सकेंगे। तो हमें अपने वो पुराने जो तरीके कार हैं उनको छोड़ना होगा और हमें मॉडर्न कॉन्सेप्ट्स को इम्प्लीमेंट करना होगा, तभी हम वो कहते हैं एम्प्लॉय कस्टमर्स फर्स्ट, तो मेरे ख्याल में एम्प्लॉय फर्स्ट इज द मोटो इन 21st सेंचुरी, दिस इज व्हाट इट इज। थैंक यू सर। लास्टली आपसे थोड़ा सा ये चाहेंगे कि जो इकोनॉमिकल पॉइंट ऑफ व्यू से जो सोशल मीडिया का रोल है और उसके साथ हमारा जो बिजनेस सेक्टर या कॉर्पोरेट सेक्टर किस हद तक अफेक्ट हो सकता है, फ़ायदा उठा सकता है या उठा रहा है, उसको बहुत मुख्तसरन आप कैसे कहना चाहेंगे? उसकी सबसे पहली सपोर्ट यही थी जो स्टार्ट था कि जिस तरह की भी कम्पेन्स हुई हैं मेजॉरिटी जो हैं वो सोशल मीडिया के थ्रू हुई हैं। मेरा ख्याल है कि इस वक्त अगर हम इंटरप्राइज की बात करें, 24 आवर का बिज़नेस जो है वेरी इकोनॉमिकल एंड वेरी प्रोएक्टिव, मतलब ये इतने ऑडियंस कैच करते हैं, अगर फ़ोन आपका 10 ऑडियंस कैच करता है तो TV आपका 100 करता है, इंटरनेट आपका 1000 करता है, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो एज अ टारगेट मार्केट अगर हम डिफाइन कर लें तो और इसको अप्लाई कर दें तो आई थिंक इट कैन डू miracles as well. थैंक यू। यकीन है कि जिस खूबसूरती से आपने इस सोशल मीडिया के इम्पैक्ट को और उसके जो ग्रोथ के ऊपर हमारा जो पॉजिटिव इम्पैक्ट हो सकता है और किसी हद तक जो इसके नेगेटिव इम्पैक्ट को भी हम थोड़ा जानने की, जानते तो हम बहुत कुछ हैं, हमें मालूम भी होता है, लेकिन एक बार जानने की जो हमने कोशिश की है, उम्मीद है कि आपको थोड़ा सा इसमें एस्पेक्ट को समझने में या इस कॉन्सेप्ट को बेहतर समझने में हेल्प ज़रूर मिली हुई होगी। इस चीज़ का अंदाज़ा कि आपका कॉन्सेप्ट कितना मजीद बेहतर हुआ और आप क्या मजीद ऐड कर सकते हैं। डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट द पैनलिस्ट हैज डन वंडरफुल थिंग, दे हैव कंट्रीब्यूटेड अ लॉट, वी वुड लाइक टू एनकरेज यू पुट सम गुड क्वेश्चंस। कैन आई आस्क दोज हु वांट टू पुट सम क्वेश्चंस शुड स्टैंड अप ऑन देयर प्लेसेस सो दैट वी कैन मेक अ क्यू फॉर देम। प्लीज इंट्रोड्यूस योरसेल्फ फर्स्ट देन पुट द क्वेश्चन एंड नेम द पैनलिस्ट और द पर्सन यू वांट टू पुट द क्वेश्चन। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली नुमान गिलानी है एंड आई एम असिस्टेंट प्रोफेसर इन सीएस एंड आईटी डिपार्टमेंट। मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा कि जैसे आपने कहा कि हम शिफ्ट पे हैं, वी आर शिफ्टिंग, बट ये शिफ्ट जो है ये ज़रूरी नहीं है कि हम सारी की सारी इसको अडॉप्ट करें। हम इसके अंदर एक हमारे पास लाइन है, जैसा कि हमारा रिलीजन हमें बताता है, एक लाइन है, वी हैव टू डिफाइन दैट लाइन। हम उसको मद्देनज़र रख के तो इस शिफ्ट को अडॉप्ट कर सकते हैं, ये ज़रूरी नहीं है कि सारी की सारी शिफ्ट अडॉप्ट की जाए। और एक क्वेश्चन मेरा आपसे ये है कि जैसे कि हम पब्लिक बनते जा रहे हैं, हमारी हर चीज़ पब्लिक होती जा रही है, बट वी हैव समथिंग प्राइवेट्स एज वेल, सो उन प्राइवेट चीज़ों को सोशल मीडिया के ऊपर कैसे पोर्ट्रे किया जाए, कहाँ पर लाइन लगाई जाए, कहाँ पर नहीं, फॉर इंस्टेंस पिक्चर्स, योर प्राइवेट इंफॉर्मेशन, वीडियोज़, द थिंग्स लाइक दैट, आप इसको कैसे सजेस्ट करेंगे डॉक्टर साहब, अगर आप इसको। वेरी गुड, एब्सोल्युटली वन एस्पेक्ट दैट we should have addressed too is that we are basically being irresponsible. We are being irresponsible. We do not realize the way we put in our private pictures, family pictures, pictures of things that we don't want to go public. We are doing it in a careless and callous way. And I think, I strongly suggest we should think twice before what we upload on our Facebook page, because we could seriously get in trouble, we could get embarrassed, we could be sending the wrong message somewhere. So I think we are overdoing the Facebook part by putting on everything and anything that we get our holds on just for the sheer excitement to upload something. To mera khayal hai ki screening jo hai hame karni chahiye ki kya aap information dena chahte hain, or at least we should restrict it to very few people who have the accessibility to your personal information. Now, on an economic aspect, it is not at all advisable
to give your birth date. For security reasons, for theft of credit card numbers, hackers take advantage of your social security numbers, your CNIC numbers, your date of place and time of birth, your place of birth, your residence, where you work, where you stay. You could get into serious trouble. I can relate an example ke hamare ghar ke bahar mere wale sahab ki name plate lagi hui thi and a gentleman came to meet him and there was another person with him aur wo gate khol diya, the servant opened the gate and he came in and there was another servant and who asked him ke ji aapne kin ko milna, unhone kaha ji wo zia sahab ko milna hai and he told him ke ji aap jante hain aap hi mujhe parso mile hain to unhone bataya ke ji aur unhone kaha ji koi nahi kaha unhone kaha ji drawing room ka darwaza khol de somehow the other it hit him and he said ke ji unko to faut hue 5 saal ho gaye hain and then it dawned upon us that he was a con man he just read the name plate from the gate and he very confidently said ke haan wo har saal meri mulaqat hoti hai to wo unse donation leni hoti hai aur pichli dafa bhi mila tha and he'd been dead 5 years the same thing can happen on social media to ek abhi ek ad chal raha hai main uske upar bhi kal raat ko baat kar raha tha ke jiske upar wo keh rahe hain ke wo mubarak ho aapko inaam mil gaya aap lakhpati ban gaye hain so wo unhone pucha ye gaadi kiski hai ye gaadi meri hai so now I notice a lot many cars putting on that sticker of that mobile oil company on their name plates a mass ka negative impact bata raha hu I'm not Dr. Doom but ek team aati hai aapko rokti hai wo aapse poochti hai ye gaadi aapki hai aur aap kehte hain ji mere unhone kehna hai sad te ho jao aur gaadi leke unhone chale jana it's so easy now because we don't realize the negative impact of all the goodnesses we are doing so yes I agree with Professor Saab that we should restrict and there should be a line what we are going to upload and there are really some very private things that we put onto the website. Sir, in continuation with my last question, I will be very explicit in this question that ye jitna bhi hum jitni bhi information hum upload karte hain, this is on the centralized server and it can be manipulated, judged on psychological basis on any by all means. So aap क्या क्या चीज़ फिर अवॉइड करेंगे वहाँ पर रखने से और आपने इसको यूज़ भी करना है इसके बेनिफिट्स भी हैं लाइक मैं आपको बताता हूँ फेसबुक इज़ नॉट इन अ गुड हैंड्स लाइक अमेरिकन गवर्नमेंट कैन डू एनीथिंग सोशली इट कैन जज यू सो इफ मिस्टर फाहद यू कैन आंसर दिस दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग थिंग बात यह है कि सोशल मीडिया में हमने खुद ही लाइन ड्रॉ करनी है कि हाउ मच वी आर सेल्फ वॉन्ट्स टू डिस्क्लोज आर सेल्फ एंड ऑन विच साइट्स वी वॉन्ट टू डिस्क्लोज देखें वंस इट्स अप देन इट्स पब्लिक You just cannot stop it. दूसरा जो देखिए जो भी डेटा एक्सेस हो रहा है ऑब्वियसली उसके और भी तरीके हैं जो जितनी भी वर्ल्ड लीडिंग कंट्रीज़ हैं या गवर्नमेंट्स हैं उनके ऑब्वियसली बहुत सारे जराए हैं जिसके ज़रिए वो किसी भी कंट्री की सोशल इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी को जज करते हैं चेक करते हैं येस इस मीडिया को यूज़ करने से हम और ज़्यादा ओपन हो गए हैं और हम और ज़्यादा वल्नरेबल हो गए बट अगेन द रिमोट कंट्रोल इज़ इन आर हैंड इन अ सेंस कि हम लिमिटेड इन्फॉर्मेशन दें जो डॉक्टर साहब ने पर्सनल इन्फॉर्मेशन की है येस इट इज़ हैपनिंग इन US के वो क्रेडिट कार्ड्स और जो पर्सनल बैंकिंग इन्फॉर्मेशन है वो सारी एक्सट्रैक्ट करके उन्होंने उसको मिसयूज़ किया है सो द पॉइंट इज़ आप वहाँ पर एक्चुअल इन्फॉर्मेशन ना अपलोड करें जो आपकी एक्चुअल इन्फॉर्मेशन है उसको आप अवॉइड करें और यू नो जितना ज़्यादा आप अपने आप को वहाँ पर एक्सपोज करेंगे उतना ही वल्नरेबल होते जाएंगे तो इसको आपने ही कंट्रोल करना है कि किस हद तक इसको आप डिस्क्लोज करें नॉलेज को अस्सलाम वालेकुम जी आई एम शहजाद एंड आई एम लेक्चरर इन सुपीरियर यूनिवर्सिटी सर मेरा एक बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है जब आप बात करते हैं सोशल कम्युनिटीज़ की तो उसमें जो वर्ड आता है सोशल तो उसमें आप बात कर रहे हैं फेसबुक ट्विटर याहू ग्रुप की बात कर रहे हैं आप इसके अलावा आप गूगल पेजेस की बात कर रहे हैं सर आप मुझे ये बताइए जो हमारी यूथ है इस वक्त दे आर स्पेंडिंग अ लॉट ऑफ टाइम ऑन फेसबुक क्या आप ये नहीं समझते कि क्या ये सोशल कम्युनिटीज़ को यूज़ करते हुए अपने पेरेंट्स से दूर हो रहे हैं
ये अपने उन करीबी रिश्तेदारों से दूर हो रहे हैं और उन लोगों से ताल्लुक बना रहे हैं जो उनको जानते भी नहीं हैं। तो आप मुझे सर प्लीज़ ज़रा बताइएगा कि अगर हम सोशल कम्युनिटीज़ की बात कर रहे हैं तो क्या पेरेंट्स का क्या उनके ऊपर हक है, उन्होंने पेरेंट्स के लिए क्या खिदमत करनी है। मैं ये मतलब वेरी सॉरी टू से, मैं बड़े गम से आपको ये बात बताऊँगा कि हमारी जो यूथ है वो अपने घर वालों से दूर हो गए हैं, वो सोशल कम्युनिटीज़ में तो इन्वॉल्व हो चुके हैं, फेसबुक में इन्वॉल्व हो चुके हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता कि उनके घर में उनके पेरेंट्स भी हैं। तो सर आप ज़रा प्लीज़ ज़रा इस एक्सपेक्ट के ऊपर भी ज़रा बात कीजिए। थैंक यू सो मच। मैं बात करूँ जी, सदफ कैन डू बेटर। सदफ, जहाँ तक हम पेरेंट्स की बात करते हैं ना, तो ये शायद प्रॉब्लम हमारे टाइम में भी था कि हमारे फोर फादर्स कहते थे कि जी तुम ऐसे हो, तुम ऐसे हो, तुम ये नहीं करते, तुम वो नहीं करते। प्रॉब्लम आता है हमारे सोशल सेटअप में। सोशल सेटअप सिर्फ मीडिया के साथ नहीं होता, हमारा मज़हब होता है, हमारा कल्चर होता है, हमारे नॉर्म्स होती हैं, हमारी वैल्यूज़ होती हैं, हम इस्लाम को कितना फॉलो करते हैं, कितना उसके पास हैं। हमारे पास नाइफ़ है, आप उससे केक भी काट सकते हैं, उसे आप हलक भी काट सकते हैं किसी का। इट्स हाउ यू यूज़ इट। अगर हम ये कहते हैं कि जी वो बच्चा जो है फैमिली से दूर जा रहा है फेसबुक की वजह से, तो मेरा ख्याल है उसमें और बड़ी चीज़ें ऐड होती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपका नौकर बच्चे को सुबह तैयार कर रहा है, ड्राइवर छोड़ के आ रहा है, वो बच्चा कभी अपने माँ के करीब नहीं होगा, ना वो अपने बाप के पास होगा। आप पेरेंट्स खुद उनको तैयार करें, खुद छोड़ कर आएँ, खुद लें। मतलब चार कदम पेरेंट्स ने भी चलना है तो छः कदम, मैंने कभी आज तक नहीं देखा कि पेरेंट्स जो हैं वो स्टूडेंट के लिए एज एन अपने बच्चे के लिए काम करें और उसको वो रिटर्न में ना मिले। हमेशा जब भी आप अपने बच्चे के लिए कुछ करते हैं ना, वो बच्चा देख रहा होता है। इसके साथ मेरा मतलब ये भी नहीं है कि पेरेंट्स कुछ नहीं करते, हम फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं कुछ चीज़ें। अगर हमारे पेरेंट्स हमारा ख्याल रखते हैं तो हमें लगता है कि ये इनकी जिम्मेदारी, उन्होंने तो करना ही है। हमें अपने हार्ट में एक्नॉलेज करना है उस चीज़ को, और अगर हमें हर कदम पर ये बताएं ना पेरेंट्स कि जी ये सही है, ये गलत है, या ऐसे करना है, वैसे नहीं करना, तो मेरा ख्याल है वो एक बहुत डिफरेंट पर्सपेक्टिव देता है। आपका माइंड किस ट्रैक पर होता है, आप किस तरह से जाते हो। रिसर्च शो करती है कि मोटिवेशन की कमी इज़ द मेन रीज़न। हम वर्क प्लेस में 2-4 घंटे ज़ाया कर देते हैं सिर्फ फेसबुक के ऊपर। वो मसला ये नहीं कि उनकी ग्रूमिंग या उनकी कल्चर में कोई मसला है, मसला ये होता है कि वो मोटिवेटेड नहीं होते काम करने के लिए। अगर आपके पास पढ़ाई का भी मोटिवेशन हो, एक टारगेट हो, एक गोल हो, तो आई एम श्योर कि फिर आप जब अपनी असाइनमेंट बनाने बैठे हो तो फिर आप फेसबुक पर बड़ा कम टाइम दोगे। हमें हमारे स्टूडेंट्स को ये नहीं पता होता कि जी उन्होंने करना क्या है, वो MBA क्यों करें, अबू ने कहा MBA कर लो तो हमने MBA कर लिया। वी हैव टू मेक आर सेल्फ क्लियर कि जी हम कहाँ खड़े हैं और हमने कहाँ जाना है। थैंक यू। ये देखें, आपने ये सोशल मीडिया की बात की, मैं इसको इस तरह से देखता हूँ कि आप अपनी फेसबुक के ऊपर अपने फादर को एक पेज डेडिकेट कर सकते हैं, अपने पेरेंट्स को कर सकते हैं। आप एक अपनी कम्युनिटी में एक ऐसा कंटेस्ट करा सकते हैं कि यार वी विल बी इन्वाइटिंग आवर पेरेंट्स एंड वील विल बी शेयरिंग देयर कॉन्ट्रीब्यूशन टू आर लाइव एंड वील बी हैविंग अ गेट टुगेदर टू जस्ट टू ग्रीट आर पेरेंट्स। द पॉइंट इज द मीडिया इज देयर, द यूज इज इन आवर हैंड्स। Or again, if we want to use it for a better results, then we should change our mindset. And again, we will get good results. मैंने ये चीज़ नोट की है कि हमारी जो यूथ है वो इंटरनेट यूज़ कर रही है, ये फेसबुक यूज़ कर रही है, वो सिर्फ फ़न के लिए यूज़ कर रही है, एंटरटेनमेंट के लिए यूज़ कर रही है, या रिलैक्स होने के लिए यूज़ कर रही है। अगर जिस तरह आपने बात की कि जी एक आपका स्टूडेंट है, उसने बिजनेस स्टार्ट कर लिया इंटरनेट पर, मेरे भी एक फ्रेंड ने इस तरह स्टार्ट किया, लेकिन माइक पास कर लें, वो कामयाब नहीं हो सका इसी वजह से कि जो हमारी यूथ है, इवन के जहाँ जहाँ पे वो जो प्रोडक्ट है वो पहुँचाना चाहता है, वो उनकी एक्सेस नहीं है लोगों की। काफ़ी ज़्यादा कंसर्न्स है इस बारे में। फॉर एग्जांपल कि जी अगर कुछ लोग कहते हैं कि जी ये डिफेक्टिव पीस हो सकता है, इसको हम रिपेयर किस तरह करेंगे। ये भी हो सकता है कि जी मैं अगर शूज़ ले रहा हूँ तो मैं इसको पकड़ के फील करना चाहता हूँ, हाँ ये मुझे सही तरह से पूरा आ सकता है या नहीं आ सकता। अगर इंटरनेट पे मैंने सिर्फ देख लिया है कि जी ये शेप है, ठीक है, शेप पसंद आ गया, परचेज़ कर लिया, तो वो एक सेटिस्फेक्शन नहीं होगी। तो मैं चाह रहा हूँ इस पर आप भी और सर आप भी थोड़ा सा ब्रीफली बता दें। थैंक यू। प्लीज़ हरी अप, प्लीज़ इफ यू कैन हेल्प। बात ये है कि हर चीज़ की लिमिटेशन,
लिमिटेशंस हैं हर चीज़ की। आपने कहा कि जैसे शू को वो फील करना चाहते हैं, मैं कलोन ख़रीदना चाहता हूँ तो उसकी खुशबू मुझे आए, ये मैं खाना ऑर्डर करना चाहता हूँ तो मुझे पहले मैं चख लूँ, कांट बी पॉसिबल। मे बी द पीपल आर वर्किंग ऑन इट बट देर आर लिमिटेशंस टू एवरीथिंग, बट दैट्स नॉट हैम्परिंग ग्रोथ एंड ई सेल्स। बिजनेस इज बीइंग डन फ्रॉम माइल्स अपार्ट। आप अमेजोन पे या ई बे पे आप बिजनेस कर रहे हैं, आपका टोटल बिजनेस पाकिस्तान की पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हमें वो सूट नहीं कर रहा तो देन वी कैन ऑलवेज गो फॉर द ट्रेडिशनल बिजनेस, बट वी मस्ट एक्सेप्ट द लिमिटेशंस ऑफ एवरीथिंग। यू कांट फील अ शू ऑन योर टीवी और ऑन योर मॉनिटर और योर कंसोल। सो वैसे मेरा ख्याल है तो वो बेहतर यही है कि जो इतना फिनिकी है वो जाके, और उसको शोर नहीं है मेरे जूते का साइज़ क्या है, तो इट्स बेस्ट दैट ही गोज़ टू अ शॉप एंड वेयर्स इट, चल के देख ले और एंड फील कंफर्टेबल अबाउट इट। बट इफ़ ही वांट्स टू गो फॉर ऑनलाइन बिजनेसेस, आई थिंक दे आर फ्लरिशिंग एंड पीपल आर डूइंग वेरी वेल। नाउ दैट आई होप पार्टली आंसर्स द लिमिटेशंस ऑफ ऑनलाइन बिजनेस वी हैव। बट buying shoes or something else is one business, but there's so many other businesses that we do. There are call centers, there's import and export going on, supplies going on through email, or limitations to bahar rahenge, lekin main samajhta hu ki we should be very proud aur ke Pakistan mein this sort of a business has taken a momentum where you can buy and sell things on online, and it saves a lot of hassle, a lot of trouble, provided there is a reliability के हवाले से मैं आपको गुजारिश करूँ, reliability तो माशाल्लाह इतनी है कि पाकिस्तान से वो PayPal ही नहीं है कि आपको पाकिस्तान से चीज़ को ख़रीदना चाहते हो तो आपको कोई दूसरा मुल्क अलाउ ही नहीं करता कि आपका कोई ऐसा अकाउंट हो PayPal अकाउंट इन पाकिस्तान। सो देर आर गुडनेसेज एंड बैडनेसेज फॉर आर सोसाइटी एज अ होल एंड फॉर इंडिविजुअल एज वेल। थैंक यू सो मच। मैं अपनी एक हम्बल राय ज़रूर ऐड करना चाहूँगा इसमें। सोशलाइजेशन जो है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है, जिसके बगैर हम रहते नहीं। माजी में हम सड़क के ऊपर बैठ के, दरख्त के नीचे बैठ के, किसी मंजी के ऊपर बैठ के, चारपाई के बड़े से पलंग के ऊपर बैठ के सोशलाइज करते थे और सेटिस्फाई होकर घर आते थे और घर की जिम्मेदारियाँ भी अदा करते थे। लेकिन उस सारे सिस्टम में हमारी 5 सेंस यूज़ होती थी और 6ठी सेंस को हम कभी कभी इंट्यूशन के तौर पर भी यूज़ करके किसी को जज करने के लिए इस्तेमाल ज़रूर करते थे कि ये फलां बंदा अच्छा है, देखा मान लिया। लेकिन बहुत सारे लोगों को जब हम जानना चाहते थे या उनसे रिश्ता कायम करते थे तो बहुत सारे लोग शादी से पहले लड़की वालों के या लड़की वाले लड़के वालों के घर आके कुछ दिन रहते थे, महसूस करते थे, उनको सुनते थे, उनको कहते थे, उनकी बातों से आइडियाज़ लेते थे, उन 5 सेंसेस को यूज़ करके फिर वो फैसला करते थे कि रिश्ता होगा, ताल्लुक होगा या नहीं होगा। जबकि आज हम सिर्फ देख कर अपने रिश्ते इस्तवार कर लेते हैं और समझते हैं कि हम सोशली बहुत कामयाब जा रहे हैं। मैं पैनलिस्ट का इंतहाई तह दिल से मशकूर, ममनून और शुक्रगुजार हूं कि इन्होंने अपने दिल की बात में ये नहीं सोचा कि ऑडियंस सिर्फ क्या सुनना चाहते हैं, बल्कि उन्होंने वो दिल की बात की जो इनके तजर्बे ने इनको सिखाई कि हमें आज ये बात कहनी है। किसी को बहुत सारी बातें हो सकता बहुत अच्छी लगी हों, कुछ बातें किसी को नागवार भी गुजरती हैं, लेकिन जिनको जितनी बातें नागवार अगर कहीं गुजरी हैं तो वही उनकी लर्निंग है आज की, और जिनको अच्छी लगी हैं इसका मतलब है वो उस माइंडसेट के लोग हैं कि हम एज ए नेशन मिलके कामयाब हो सकते हैं। हम एज ए नेशन कामयाब हैं इंशाल्लाह। मैं शुक्रगुजार हूं तमाम पैनलिस्ट का। एक दफ़ा मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि लेफ्ट कॉर्नर ऑफ द प्रेजेंटेशन डाइस इसको इज्जत बख्शें, एडॉर्न करें, सजावट करें, हमारे डीन ऑफ मैनेजमेंट साइंसेज डॉक्टर इरफान। प्लीज वेलकम डॉक्टर इरफान। Dr. Irfan's role will be a mentor's role. He will be giving a lot of good gifts to the panelists. So panelists will be leaving this place very happily. To start with, I'll request Mr. Fahd Khan to be on the stage and take his gift. Ali, can you coordinate for the gifts, please? The second to come is a very nice, very lovely contributor to this panel, Ms. Sadaf Taukeer. And once more to grace the occasion, I'll request Dr. Shahid, the lovely friend, to be here on the stage to receive his memento.
I'm sure many of you cannot forget, Dr. Thank you very much. Many of you can't forget one of the very wonderful presenters who have made a wonderful presentation on the topic. I don't know, maybe you remember it, but you cannot forget the very name, Sohail Rizvi sir. Sohail sir, please come on the stage right now. He's gonna get his gift.